स्वागत है आपका वर्षा के किचन में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे अदरक की कैंडी। फ्रेंड्स, इस अदरक की कैंडी को बनाने में हमें जो जो सामान लगेगा मैं आपको वो बताऊंगी। इससे पहले फ्रेंड्स, ये जो अदरक की कैंडी है इसे आप सर्दी, जुकाम, गले में खरखराहट, खांसी में भी जब चाहे मन तब खा सकते हैं और इन रोगों से मुक्ति पा सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ अदरक की कैंडी बनाने के लिए हमें क्या क्या सामान लगता है। सबसे पहले ये मैंने अदरक लिया है। इस अदरक का सबसे पहले हम छिलका उतार लेंगे। अगर आपको देसी अदरक मिले जिसमें रेशे नहीं रहते तो आप वो ले लीजिए, वो सब ज़्यादा अच्छे रहते हैं। इन अदरकों में थोड़ा रेशा रहता है, इसलिए इसके छिलके उतार कर और हम इसे बारीक कटिंग कर और मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे। और पीसने के बाद फिर मैं आपको इसमें लगने वाले बाकी के सामान बताती हूँ। देखिए, इस तरह हम एक एक करके, ये देखिए आप, इसके छिलके पूरी अच्छी तरह उतर जाएंगे। छिलके उतार कर आप एक साइड में रखते जाइए। फिर हम इसकी बारीक कटिंग करेंगे क्योंकि इस अदरक में बहुत ज़्यादा रेशे हैं। आप देसी अदरक लीजिए जिसमें रेशे नहीं रहती। ये देखिए, मैंने एक पीस छील लिया था, ये दूसरा पीस भी आपको मैंने छील कर दिखा दिया है। अब इस तरह पहले मैं छील कर सब अदरक को रख लूँगी और इसके बाद फिर मैं इसकी कटिंग कर। देखिए फ्रेंड्स, सारे अदरक को मैंने छील लिया है और छील कर साफ वॉश कर लिया है। अब मैं इसके सबसे पहले छोटे छोटे पीस कटिंग कर लूँगी और इसके बाद मैं इसको मिक्सी के जार में डालकर दरदरा पीस लूँगी। आप चाहें तो आप इसको घिस के भी बना सकते हैं, लेकिन घिसने से ज़्यादा अच्छा है कि आप इसको छोटे पीस करके पीस के, जिससे इसके रेशे भी कट जाएंगे। पहले कट कर लेंगे और पीस कर बनाइए। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे अदरक की बारीक कटिंग कर ली है। अब इसे मैं मिक्सी के जार में डालकर और इसका एक पेस्ट बना लूँगी। आप चाहें तो एकदम चिकना पेस्ट बनाएं या थोड़ा दरदरा भी बनाएंगे तो चल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने अदरक पीस लिया है और एक कढ़ाई चढ़ा लिया है। इसमें मैंने ये छोटे चम्मच से 2 चम्मच घी होगा, इसे मेल्ट होने दूँगी। फिर इसमें हम अदरक को डालकर और इसको भूंजेंगे। देखिए फ्रेंड्स, घी मेल्ट हो गया है। मैंने ये जो अदरक पीस कर रखा हुआ है इस पेस्ट को पूरा इस घी में डाल दूंगी। घी में पेस्ट डालने के बाद आप गैस एकदम सिम में कर लीजिए, क्योंकि हम धीमे में ही भूंजेंगे तो ये अच्छे से भूंजेगा। अब घी के साथ आप अदरक को अच्छे से मिक्स करके और इसको अच्छे से हम पूरा सूखा होने तक भूंजेंगे। फिर इस कैंडी को बनाने के लिए इसमें जो जो डलेगा इसके भूनने के बाद वो हम इसमें डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अदरक हमारा भुन गया है। अदरक भुन जाने के बाद हम इसमें आधा चम्मच हल्दी डालेंगे और हल्दी को इस अदरक के साथ अच्छे से मिक्स करके इसे भी भूंजने देंगे, क्योंकि फ्रेंड्स हल्दी भी सेहत के गुणों से भरपूर होती है। हल्दी के बाद अब इसमें मैं आधे चम्मच से भी कम काली मिर्च का पाउडर डालूंगी। ये देखिए, इसको भी इसके साथ हम मिक्स करके भूनने देंगे। अब इसमें मैं आधा चम्मच सेंधा नमक और काला नमक मिक्स डालूंगी। अब इसे हम 3 से
4 मिनट और भूनने देंगे। इसके बाद हम इसमें गुड़ डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हल्दी, नमक और काली मिर्च पाउडर के साथ ये अदरक का पेस्ट अच्छे से भून गया है। अब हम इसमें, ये मैंने 1 कटोरी से थोड़ा कम गुड़ लिया हुआ है, इस गुड़ को हम इसमें डाल देंगे और गुड़ के साथ इसको भूंजकर मेल्ट होने देंगे। गुड़ पूरा मेल्ट होकर ये जब अच्छे से भुन जाएगा, फिर हम इसकी कैंडी बनाएंगे। फ्रेंड्स, ये कैंडी आपको सर्दी, जुकाम, गले में खरखराहट होना, खांसी में, बच्चों के लिए, जो बच्चे ऐसे टॉफ़ी खाते रहते हैं, उससे अच्छा हुआ दिन भर इस कैंडी को खाएं तो कोई नुकसान नहीं है। अब हम इसके साथ इस गुड़ को पूरा मेल्ट होने देंगे। इसके बाद इसको आप छोड़िएगा नहीं, इस समय आपको इसको चलाते रहना पड़ेगा, नहीं तो यह नीचे से जमकर और जल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, गुड़ पूरा मेल्ट हो गया है। अभी इसे हमें 3 से 4 मिनट इसी तरह अच्छे से गुड़ के साथ पकाना है। ये देखिए आप, पूरी अच्छी तरह हमारा अदरक का पेस्ट, हल्दी, नमक, काली मिर्च और गुड़ पूरी अच्छी तरह जब पक जाएगा, अब इसे बस सिर्फ 2 से 3 मिनट लगेगा पकने में, तो हम इसे थोड़ा हल्का ठंडा करने के लिए रखेंगे। इसके बाद हम इससे कैंडी बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसका गैस बंद कर दूंगी और इसे आप चाहें तो किसी बर्तन में अलग से निकाल कर थोड़ा ठंडा कर लीजिए, या इसी कढ़ाई में आप इसको थोड़ा ठंडा हो जाने दीजिए, जिससे हम इसको कम से कम, इतना ठंडा, पूरा ठंडा नहीं करना है, पर हमें इतना ठंडा करना है जिससे हम इसको हाथ से छूकर और कैंडी बना सकें। देखिए मैंने गैस बंद कर दिया है। इसे अब मैं थोड़ा हिला दूंगी, पहले इसलिए हिला रही हूँ क्योंकि यह नीचे से जमे ना, क्योंकि अभी कढ़ाई बहुत गर्म है। फ्रेंड्स, इसे एक अच्छी सी खुशबू आ रही है। इसे मैंने गैस से उतार दिया है। अब मैं इसे इतना ठंडा करूँगी जितने को मैं हाथ से छू सकूँ, पूरा ठंडा नहीं करना है हमें। फ्रेंड्स, हमारा ये मिश्रण इतना ठंडा हो गया है कि अब हम इसे हाथ से छूकर और इसकी कैंडी बना सकते हैं। इसके लिए आप थोड़ा सा घी ले लीजिए और घी को अपने हाथ में इस तरह लगा लीजिए, जिससे यह कैंडी आपके हाथ में बनाते समय नहीं चिपकेगी। और आप ऐसा छोटा छोटा लीजिए। आप चाहें तो इसे चौकोर भी कर सकते हैं, इस तरह का भी आकार दे सकते हैं, और आप चाहें तो गोल कैंडी भी बना सकते हैं। और इसे आप छोटा ही बनाइए, जिससे बच्चे इसे एक बार में, छोटा रहेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बड़े बड़े रहेंगे। और फ्रेंड्स, ये सर्दी, खांसी, गले खरखराहट के अलावा भी ये ऐसे भी पेट के लिए भी अदरक जो होता है ये बहुत अच्छा होता है। ये देखिए, ऐसे हम छोटी छोटी इसकी कैंडी बना लेंगे। और फ्रेंड्स, ये कैंडी एकदम सॉफ्ट है, कोई हार्ड नहीं है। अभी यह पूरी ठंडी होने के बाद यह इतनी अच्छी तरह जम जाएगी, फिर आपको इसको उठाने में बिल्कुल परेशानी नहीं होगी। लेकिन अभी बनाते समय आपको हाथ में थोड़ा सा घी लगाना पड़ेगा, जिससे ये हाथ में चिपकेगी नहीं और आसानी से ये बन जाएगी। फ्रेंड्स, जैसे इस कैंडी को बनाने के बाद हम क्या करते हैं, जैसे जो मार्केट में इसकी कैंडी मिलती है उसमें शुगर की एक लेयर चढ़ा देते हैं। सूखी शुगर में इसको
ऐसे गोल करने के बाद या जिस भी आकार में आप बनाते हैं वो करने के बाद उसको सूखे शुगर में लपेट दिया जाता है। लेकिन आप जब इसको स्वास्थ्य की दृष्टि से बना रहे हैं तो फिर आप इसको सूखे शुगर में नहीं लपेटिए, क्योंकि शुगर और गुड़ दोनों में बहुत फ़र्क है। गुड़ गर्म होता है और शुगर गर्म नहीं होती। सूखी शुगर गले में खरखराहट पैदा करती है, पर गुड़ और वो भी पका हुआ गुड़ गले में फ़ायदा करता है, इसीलिए आप इसको शुगर में ना लपेटें। देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक एक करके सारी कैंडी बना ली है, कुछ छोटे साइज़ की, कुछ बड़े साइज़ की। फ्रेंड्स, ये कैंडी जो कि अदरक, हल्दी, नमक, काली मिर्च, गुड़ से बनी हुई है, जो कि औषधि गुणों से भरपूर है। अगर आपको मेरी ये कैंडी की रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरे चैनल वर्षा के किचन को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स।